छींक आना एक स्वाभाविक प्रक्रिया है जो हर आदमी को होती है। छींक हमारी स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होती है। ये हमारे बॉडी में एक सुरक्षा तंत्र की तरह कार्य करती है, क्योंकि छींकने से हमारी बॉडी में पाए जाने वाले कई हानिकारक एलिजर्स बाहर निकल जाते हैं। एक या दो छींक आना सामान्य बात होती है, लेकिन अगर लगातार छींक आने लगे तो इससे बहुत तकलीफ होती है। ये स्वास्थ्य को नुकसान भी हो सकता है। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताने जा रहे हैं जिसके प्रयोग से आप छींक की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं। दरअसल अगर आपको लगातार छींक आ रही है तो आपके लिए पुदीने के ऑयल का प्रयोग बहुत लाभकारी रहेगा। इसके प्रयोग से आप छींक की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। पुदीने के ऑयल में भरपूर मात्रा में एंटीबैक्टीरियल गुण मौजूद होते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा छींक आ रही है तो ऐसे में एक बड़े बर्तन में पानी लेकर गैस पर रख दें। जब ये पानी उबलने लगे तो इसमें पुदीने के ऑयल की 5 बूंदें डालें। अब एक टवल को सिर को ढककर इस पानी की स्टीम लें। इस तरीके से आपको छींक आने से राहत मिलेगी। ये क्योर एंड हेल्थ डेस्क की रिपोर्ट। Subscribe and press the bell icon for latest updates.